अल्लाह अस्सलाम ताला वालेकुम ने दोस्तों। खाना काबा की हिफाजत के देखते लिए हैं सभी अबील के परिंदों को बारे में छोड़कर मालूमात। सिर्फ अबाबील को ही क्यों भेजा, तो चलिए बताते हैं। अल्लाह ताला ने खाना काबा की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर सिर्फ अबाबील को ही इसलिए भेजा क्योंकि अबाबील 10 महीनों तक बगैर 10 जमीन पर उतरे महीने। उड़ सकता है। अबाबील दुनिया का माशाअल्लाह, अकेला ऐसा परिंदा है जो उड़ते वक्त अल्लाह हवा का में ही सो करिश्मा है। सकता है। अबाबील हवा में कुछ देर पर हिलाने के बाद उड़ता ही चला जाता है। अबाबील 20 साल तक जिंदा रह सकता है। अबाबील 20 हवा में ही साल। अपनी खुराक खा लेता है। अबाबील 65 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है और 14,000 किलोमीटर तक बगैर रुके उड़ सकता सुभान है। तो इस अल्लाह, परिंदे के लिए कमेंट 14,000 में एक किलोमीटर। मर्तबा सुभान अल्लाह सुभान जरूर अल्लाह। लिखें।